आज हम ऐसी मोमबत्ती बनाने जा रहे हैं जिसे अगर तुम्हारी दादी ने जलाया होता तो शायद तुम्हारी बेटी उसे बुझाती। सबसे पहले हम मोमबत्ती के मोम को अच्छे से गर्म करके पूरी तरह पिघला लेते हैं। जब वह मोम तरल बन जाता है तो उसे धीरे धीरे एक गमले के अंदर डाल दिया जाता है। अब ठीक बीचों बीच रेशम की एक मजबूत रस्सी डाल दी जाती ताकि वही इस मोमबत्ती की बाती का काम करे। फिर इसे कुछ समय के लिए ऐसे ही छोड़ दिया जाता है ताकि मोम ठंडा होकर जम जाए। जब मोम पूरी तरह सख्त हो जाता है तो ऊपर रखा हुआ गमला को तोड़ दिया जाता है और जैसे ही वह हटता है हमारे सामने एक विशाल मोमबत्ती तैयार खड़ी होती है।